आइए आप सभी लोगों को कलेजी पोटी बनाने का सही तरीका बताते हैं। 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच मिर्ची, 1 चम्मच धनिया, 1 चम्मच गरम मसाला और जिंजर गार्लिक को हल्का कूट के और फ्राई पैन में तेल, तेज़पत्ता पूरा तड़का डाल देना, जिसमें प्याज होगी, मिर्चा होगा, उसको खूब एकदम ब्राउन कर लेना है। उसके बाद उसे ब्राउन होने तक छोड़ देना है। उसके बाद हल्का चिकन मसाला डालना है। उसके बाद उसमें टमाटर जो आपको डालना हो, टमाटर, मिर्चा, उसके बाद उसे खूब पाक जाने देना है। उसके बाद पोटी को ला के उसी में डाल दो और उसे आराम से पकने दो। धीमी आंच में पकाना, ज़्यादा तेज़ ना करना। पकाने के बाद आराम से उसे पकाते रहना है थोड़ी देर तक। उसके बाद उसे आराम से निकालना है। निकालने के बाद उस पर हल्की सी धनिया डालना है और